Hello students, today we will do some theorems. Using those theorems we will do certain questions, right? First theorem is, if f is integrable function on closed interval AB, small m and capital M are greatest lower bound and least upper bound of f on closed interval AB respectively. ठीक है, that is small m is the greatest lower bound and capital M is the least upper bound of f on the closed interval AB. Then integral a to b f dx, ये किसके बराबर होगा? इट विल बी लैम्डा टाइम्स बी माइनस ए, वेयर लैम्डा इज एनी रियल नंबर लाइंग इन बिटवीन दीज बाउंड्स. ठीक है, जो कि लैम्डा होगा वो इन बाउंड्स के बीच में कोई एक रियल नंबर होगा और इस इंटीग्रल की वैल्यू क्या होगी? लैम्डा टाइम्स बी माइनस ए, राइट? सो यूजिंग दिस देयर इज अ फर्स्ट मीन वैल्यू थ्योरम which directly comes from this theorem. It says, if f is continuous on closed interval AB, then there exists a point C in closed interval AB such that integral A to B f dx is equal to b minus a times f at c. ठीक है, इट डायरेक्टली कम्स फ्रॉम दिस थ्योरम. हाउ? ये थ्योरम क्या कहती है कि दिस इंटीग्रल विल बी इक्वल टू व्हाट? लैम्डा टाइम्स b माइनस ए, वेयर लैम्डा इज एनी वैल्यू लाइंग बिटवीन बाउंड्स ऑफ f, राइट? हियर वी हैव कंडीशनल कंडीशन दैट f इज कंटिन्यूस. अब हमें एक थ्योरम पता है कि कोई भी जो कंटिन्यूस फंक्शन होता है दैट टेक्स एवरी वैल्यू इन बिटवीन इट्स बाउंड्स. ठीक है, सो द लैम्डा विच इज द वैल्यू इन बिटवीन इट्स बाउंड्स, इट विल ऑल्सो बी टेकन, दैट इज इट विल ऑल्सो बी वैल्यू ऑफ एफ एट सम पॉइंट सी. ठीक है, सो लैम्डा इज इक्वल टू एफ एट सी फॉर सम सी इन ए बी, राइट? सो वी हैव इंटीग्रल फ्रॉम ए टू बी एफ डी एक्स विल बी इक्वल टू एफ एट सी इन टू बी माइनस ए, वेयर सी इज एनी रियल नंबर इन बिटवीन ए बी, राइट? दिस इज फर्स्ट मीन वैल्यू थ्योरम. There is another mean value theorem. कुछ questions उस mean value theorem को use करके होते हैं. It says, this is generalized mean value theorem. इसका generalized part है. It says, if f and g are integrable on closed interval AB and g keeps the same sign over closed interval AB, then there exists a number lambda between the bounds of f on AB such that the integral a to b f into g dx, it will be equal to what? Lambda times integral a to b g dx. ठीक है, so what are the conditions on f and g? F and g both should be integrable on AB and g should keep same sign over this interval. ठीक है, तो हमें क्या मिल जाएगा? एक real number lambda मिल जाएगा. किसके बीच में? Between the bounds of f, such that हम ये जो f है इसको replace कर सकते हैं lambda से और lambda will be taken out and this is integral g dx, right? So using these results we will do certain examples on inequalities. हाँ जी, this is example number 4 in your book. It says, evaluate the values of integral
integral 0 to 1 sin x upon 1 plus x square dx by using mean value theorem. Right? यहाँ पे इस चीज का मतलब ये है कि वी आर टू फाइंड द बाउंड्स ऑफ दिस इंटेग्रल. मीन्स ये इंटेग्रल किन दो वैल्यूज के बीच में लाइक करता है, राइट? एंड वी आर टू फाइंड दैट बाउंड्स यूजिंग मीन वैल्यू थ्योरम. ओके, सो सबसे पहले, हाँ जी, ये हम जनरलाइज्ड मीन वैल्यू थ्योरम यूज करेंगे इसमें सॉल्यूशन. यू कैन सी दिस इंटेग्रल as integral of product of two functions. Which two functions? One is sin x and one is 1 over x squared dx, right? So you can take this to be fx and you can take this to be gx. ठीक है, तो आपने g of x को इस तरह से ध्यान से चूज करना है कि हमारे पास जो कंडीशन है g के ऊपर वो सेटिस्फाई हो. व्हाट इज दैट? कि g शुड कीप सेम साइन ओवर द एंटायर इंटरवल, राइट? हियर व्हाट इज gx? gx इज 1 प्लस x स्क्वायर एंड व्हाट इज द इंटरवल? इंटरवल इज 0 टू 1. ठीक है, सो यू कैन सी हियर जो 1 प्लस x स्क्वायर का साइन है ओवर दिस इंटरवल, ये हमेशा क्या रहता है? पॉजिटिव, right? So it is keeping same sign over this entire interval, right? So by mean value theorem, you have this to be equal to lambda times integral 0 to 1 1 over x squared dx, where what is lambda? Lambda is a value lying between bounds of f, where what are m and m? M, m are bounds of f, ठीक है, on interval 0 to 1. Now what are the bounds of f? Fx की value क्या है? Sin x, और interval क्या है? 0 to 1, ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि sin x जो है, okay, what is its derivative? Sin x का derivative होता है cos x. And you can check that cos x remains positive over this interval. ठीक है, so जिस function का derivative positive होता है वो function क्या होता है? Monotonically increasing, right? Therefore this f is monotonically increasing. Therefore if 0 is less than or equal to x, x is less than or equal to 1, अगर x इस interval के ऊपर vary करता है, means x की जो value है that is lying in between 0 and 1, sin x की value किस किस के बीच में lie करेगी? Sin 1 and साइन जीरो के बीच में, एंड साइन जीरो इज जीरो, दैट इज साइन एक्स लाइज इन बिटवीन जीरो एंड साइन वन. ठीक है, सो ये जो हमारा लैम्डा है दैट लाइज इन बिटवीन साइन वन एंड जीरो. ठीक है, तो लैम्डा के तो बाउंड आ गए. नाउ व्हाट इज दिस इंटीग्रल इक्वल टू? ये जो इंटीग्रल है इस इंटीग्रल के बराबर आ चुका है. दिस इज फर्दर इक्वल टू लैम्डा टाइम्स. What is integration of 1 over 1 plus x square? It is tan inverse x. And what are the bounds? 0 to 1. So it is lambda times tan inverse 1 minus tan inverse 0. What is tan inverse 1? It is pi by 4. Right? And what is tan inverse 0? It is 0. So it becomes pi by 4 times lambda. Okay? So if lambda lies in between 0 and sin 1, pi lambda times pi by 4 will lie in between pi by 4 times sin 1 and 0, right? So हमारे पास अगर इसके bounds आ गए, ये जो integral है वो इसके बराबर है. ठीक है, जो given integral है वो किसके बराबर आ चुका है हमारे पास? lambda times pi by 4 के. और lambda times pi by 4 के जो bounds हैं they are 0 and pi by 4 sin 1. ठीक है, so therefore the integral 0 to 1 sin x upon 1 plus x square dx lies in between pi by 4 sin 1 and 0. Okay, so this is what we wanted to prove, right? Next is, इसी generalized mean value theorem को use करके we will do our second example. It is example number 5 in your book. Example number 5, it says, prove that 1 over pi less than or equal to 0 to 1 sin pi x upon 1 plus x square
and that is less than or equal to 2 root on pi, right? So what we have to do here, what is the interval here? Interval here is 0 to 1, okay? So what is the integral here? 0 to 1 sine pi x 1 over 1 plus x square. Okay, ji? So yeah, now you take this to be fx and this to be gx. अब आप कहेंगे कि आपने यहाँ पे इसको gx क्यों नहीं लिया, इसको fx क्यों नहीं लिया, क्योंकि हमें f का तो भी तो साइन पता था. लेकिन अगर आप इसको f मानोगे, इसको g मानोगे, जब आप ऐसे प्रोसीड इसको g मानोगे, इसको f मानोगे और प्रोसीड करोगे एज पर प्रीवियस क्वेश्चन, तो आप देखोगे ये जो बाउंड्स आएंगे ये कुछ और आएंगे, राइट? तो बाउंड्स आना, दे आर नॉट यूनिक वैल्यूज, बट जो चीज़ हमें प्रूव करनी है उस चीज़ को देख के हमें ये आइडिया हो जाता है कि हमें एफ एक्स को ये एज्यूम करना है और जी एक्स को ये एज्यूम करना है, ओके? क्योंकि ये देखिए, अगर कोई वैल्यू है 5 लाइज इन बिटवीन 7 एंड 4, बट 5 ऑल्सो लाइज इन बिटवीन 8 एंड 3, ठीक है? सो बाउंड्स आर नॉट यूनिक. सो जो चीज़ हमें प्रूव करनी है उसके अकॉर्डिंग व्हाट शुड बी अवर एफ एक्स एंड व्हाट शुड बी अवर जी एक्स, सो दैट रिक्वायर्ड थिंग इज प्रूव्ड, ठीक है? उसके अकॉर्डिंग एफ एक्स को हमें ये लेना है और जी एक्स को ये लेना है, राइट? सो व्हाट इज दिस? दिस इंटीग्रल इज इक्वल टू बाई जनरलाइज मीन वैल्यू थियोरम लैम्डा टाइम्स इंटीग्रल 0 टू 1 साइन पाई एक्स डी एक्स. Well, what is lambda? Lambda is a value lying between m and small m. Well, what are these values m and capital M? These are bounds of f, right? M and capital M are bounds of f, okay? So, what is this integral equal to? Lambda times. अब आपको इसका integration पता है. It is minus cos pi x upon pi. And the limits are 0 to 1. ठीक है? जब आप इसको solve करेंगे, you will get this to be equal to 2 lambda upon pi, ठीक है? अब हमने इस वैल्यू के अगर हम बाउंड निकाल ले तो हमारे पास इस इंटीग्रल के बाउंड आ जाएंगे, राइट? सो व्हाट इज लैम्डा? लैम्डा लाइज इन बिटवीन बाउंड ऑफ एफ. व्हाट इज एफ एक्स? एफ एक्स इज 1 ओवर 1 प्लस एक्स स्क्वायर. अब इसके बाउंड क्या है? एक्स लाइज इन बिटवीन 0 एंड 1 बिकॉज इंटरवल इज फ्रॉम 0 टू 1. सो एक्स स्क्वायर विल ऑल्सो लाइज इन बिटवीन 0 एंड 1 स्क्वायरिंग all the three sides. 1 plus x square will line between 2 and 1. 1 add kar diya tino side. Ab iska reciprocal le lijiye aap. 1 over 1 plus x square will be greater than equal to 1 by 2 will be greater than equal to 1. That is, what are the bounds of this fx? Bounds jo hain fx ke, they are 1 by 2 and 1. Theek hai? So jo lambda value hai, ye kis kis ke beech mein lie kar gayi? 1 by 2 और 1 के बीच में. तो लैम्डा टाइम्स 2 अपॉन पाई किसके बीच में लाई करेगी? 2 अपॉन पाई मल्टीप्लाई कर दीजिए तीनों साइड, आपके पास आ जाएगा 1 ओवर पाई लेस देन और इक्वल टू 2 अपॉन लैम्डा पाई टाइम्स लैम्डा, दैट इज लेस देन और इक्वल टू 2 अपॉन पाई, ठीक है? तो हमारे पास इसके बाउंड आ चुके हैं. इट लाइज इन बिटवीन 1 बाई पाई एंड 2 बाई पाई, और ये जो वैल्यू है दैट इज इक्वल टू द गिवन इंटीग्रल, ठीक है? तो जो गिवन इंटीग्रल है दैट आल्सो लाइज इन बिटवीन 1 बाय पाई एंड 2 बाय पाई, ओके? हां जी, नाउ वी विल डू सर्टेन क्वेश्चंस यूजिंग फर्स्ट मीन वैल्यू थ्योरम और द थ्योरम व्हिच वी स्टेटेड एट फर्स्ट, राइट? एग्जांपल नंबर 1 है आपके बुक में. प्रूव द इनइक्वालिटी. ये सारे क्वेश्चंस बड़े इंपॉर्टेंट हैं. आपने इसकी सारी एग्जांपल्स और एक्सरसाइज का एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना, राइट? इनफैक्ट आपका ये जो रीमन इंटीग्रल चैप्टर है इसकी हर एक एक्सरसाइज का आपने एक एक क्वेश्चन करके जाना है, बिकॉज दिस चैप्टर इज गोइंग टू गिव यू फुल मार्क्स, राइट? इस चैप्टर को करके आपका पूरा एक सेक्शन कम्प्लीट होता है, राइट? तो अगर आप इसको अच्छे से कर जाएंगे देन देयर इज नो पॉसिबिलिटी दैट यू विल नॉट बी एबल टू अटेम्प्ट दी क्वेश्चन. पाई बाय 4 टू पाई बाय 3 साइन एक्स अपॉन एक्स डी एक्स दैट इज लेस देन और इक्वल टू रूट 2 अपॉन 6, ठीक है? सो हियर वी हैव टू प्रूव दैट दिस इंटीग्रल लाइज इन बिटवीन दीज टू क्वांटिटीज, राइट? तो हमें पता है ये जो वैल्यू है 0 ए टू बी एफ एक्स डी एक्स, राइट?
ये क्या किसके बराबर होती है? इट इज लैम्डा टाइम्स बी माइनस ए, वेयर लैम्डा इज अ वैल्यू इन बिटवीन कैपिटल एम एंड स्मॉल एम, वेयर व्हाट आर एम्स, दे आर बाउंड्स ऑफ एफ, राइट? सो व्हाट इज एफ एक्स हियर? एफ एक्स हियर इज साइन एक्स अपॉन एक्स. तो किसी तरह से सबसे पहले हमें इसके बाउंड पता होने चाहिए. बाउंड हमें कैसे पता चल जाएंगे? ओवर दिस इंटरवल पाई बाय थ्री टू पाई बाय फोर. नाउ हियर मेन क्वेश्चन इज हाउ टू फाइंड बाउंड ऑफ एफ, राइट? तो वट इज एफ डैश एक्स, वट इज इट्स डेरिवेटिव? लेट अस सी. इट इज एक्स स्क्वायर एक्स टाइम्स कॉस एक्स माइनस साइन एक्स इंटू वन, राइट? जब आप इसमें से कॉस एक्स कॉमन ले लेंगे तो ये बन जाएगा एक्स माइनस टेन एक्स अपॉन एक्स स्क्वायर, ठीक है? सो अब आपने इसका साइन चेक करना है वेदर इट रिमेन्स पॉजिटिव नेगेटिव और बोथ, राइट? व्हाट इज द इंटरवल? पाई बाय थ्री टू पाई बाय फोर. तो यू कैन इजीली चेक, ऑब्वियसली दिस इज पॉजिटिव, cos x is also positive over this interval. You can also check that x minus tan x remains positive over this interval by its graph, right? So positive positive upon positive is positive. Sorry, this is negative. This is positive, this is positive, but this will be negative, right? So this is negative. This whole expression will be negative. Therefore, f dash x is negative over the entire interval. ठीक है, जिस फंक्शन का डेरिवेटिव नेगेटिव होता है दैट फंक्शन इज मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग. ठीक है, अगर कोई फंक्शन मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग है उसका जो ग्रेटेस्ट, दिस फंक्शन इज मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग ओवर दिस इंटरवल, देयरफॉर ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड विल बी अटेन्ड एट राइट एंड पॉइंट ऑफ दिस इंटरवल एंड लीस्ट अपर बाउंड विल बी अटेन्ड एट लेफ्ट एंड पॉइंट ऑफ दिस इंटरवल. ये चीज मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ. सो व्हाट इज स्मॉल एम? स्मॉल एम इज f at pi by 4. What is f at pi by 4? Sin pi by 4 upon pi by 4. ठीक है, इसको सॉल्व करके आपके पास आ जाएगा, it will be equal to 2 root 2, it is f at pi by 4, monotonically decreasing है ना ये, okay, 2 root 2 upon pi. ठीक है, इसको सॉल्व करके आ जाएगा. एंड व्हाट इज कैपिटल एम? कैपिटल एम विल बी अटेन्ड एट लेफ्ट एंड पॉइंट, सो इट इज एफ एट पाई बाय थ्री. व्हाट इज पाई बाय थ्री? सॉरी, ये जो इंटरवल है ये मैंने उल्टा लिख लिया. इट इज नॉट पाई बाय थ्री टू पाई बाय फोर, इट इज पाई बाय फोर टू पाई बाय थ्री. ठीक है, पाई बाय फोर छोटा होता है ना पाई बाय थ्री से, तो ये लेफ्ट साइड पे आएगा. देयरफॉर दिस इज नॉट स्मॉल एम, दिस इज कैपिटल एम, एंड दिस स्मॉल एम विल बी f at pi by 3. What is f at pi by 3? Sin pi by 3 upon pi by 3. इसको जब आप सॉल्व करेंगे, you will get this to be equal to 3 root 3 upon 2 pi. Right? So, जो m है, जो fx है, जो lambda है, lambda is lying in between m and m. ठीक है? m और m की value हम निकाल चुके हैं. Therefore, lambda lies in between 2 root 2 upon pi and 3 root 3 upon 2 pi. ठीक है? ठीक है, बट ये इंटीग्रल किसके बराबर है? लैम्डा टाइम्स बी माइनस ए. दिस इज बी, दिस इज ए, राइट? सो दोनों साइड से हम बी माइनस ए, तीनों साइड बी माइनस ए मल्टीप्लाई कर देते हैं. सो थ्री रूट थ्री अपॉन टू पाई बी माइनस ए, दैट इज पाई बाय थ्री माइनस पाई बाय फोर, दैट इज लेस देन और इक्वल टू लैम्डा टाइम्स पाई बाय थ्री माइनस पाई बाय फोर, दैट इज लेस देन और इक्वल टू टू रूट टू अपॉन पाई पाई बाय थ्री माइनस पाई बाय फोर. इन चीजों को सॉल्व करके, लेफ्ट राइट को सॉल्व करके आपके पास इसके बाउंड आ जाएंगे. अगर आपके पास इसके बाउंड आ गए मींस आपके पास गिवन इंटीग्रल के बाउंड आ गए, बिकॉज दिस इंटीग्रल इज इक्वल टू दिस वन, राइट? सो दिस आप देखेंगे इसको सॉल्व करके आपके पास रूट थ्री अपॉन एट आ जाएगा जो हमारा फर्स्ट बाउंड है, और इसको सॉल्व करके आपके पास रूट टू अपॉन सिक्स आ जाएगा. ठीक है, दिस इज व्हाट वी वांटेड टू प्रूव. ओके, नेक्स्ट इज example number 2. It says prove that integral 0 to 1 e to the power x square dx lies in between e and 1. Okay, so this is very very important, this is very easy to prove. यहाँ पे हमने कोशी, चाहो तो आप mean value theorem use कर लो, but book में जो चीज हमें प्रूव करनी है वो इजीली आ रही है बाय यूजिंग दिस प्रॉपर्टी, दैट इफ अ फंक्शन एफ इज लेस देन और इक्वल टू जी, इंटीग्रल ए टू बी एफ डी एक्स रिमेन्स लेस देन और इक्वल टू इंटीग्रल ए टू बी
जी डी एक्स, ठीक है। अगर आपके पास f जो है g से छोटा है ओवर द एंटायर इंटरवल ए बी, तो इसका इंटीग्रल भी छोटा होगा, राइट। सो वी हैव 0 लेस देन और इक्वल टू x लेस देन इक्वल टू 1 हियर, बिकॉज इंटरवल हियर इज 0 टू 1, ठीक है। और हमें ये भी पता है कि जो एक्सपोनेंशियल फंक्शन है दैट इज ऑलवेज इंक्रीजिंग फंक्शन, देयरफॉर e टू द पावर x स्क्वायर विल बी लेस देन और इक्वल टू e टू द पावर 1 विल बी लेस देन और इक्वल टू e टू द पावर 0। एक्सपोनेंशियल ले लिया तीनों साइड, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ऐसे आ जाएगा 0 इज लेस देन इक्वल टू x स्क्वायर लेस देन इक्वल टू 1। अब तीनों साइड आप एक्सपोनेंशियल ले लो। नाउ व्हाट इज दिस, दिस इज 1 लेस देन और इक्वल टू e टू द पावर x स्क्वायर दैट इज लेस देन और इक्वल टू e, ठीक है। सो अगर ये फंक्शन इससे छोटा है और ये फंक्शन इससे छोटा है, इंटीग्रल में भी सेम इनइक्वालिटी होल्ड करेगी बाय दिस प्रॉपर्टी। देयरफॉर इंटीग्रल ऑफ 1 विल बी लेस देन और इक्वल टू इंटीग्रल ऑफ e टू द पावर x स्क्वायर will be less than or equal to integral of e to the power 1, and what are the limits, 0 to 1, ठीक है। इसको जब आप सॉल्व करेंगे it will be equal to 1, that is less than or equal to 0 to 1 e to the power x square dx, इसको जब आप सॉल्व करेंगे it will come out to be e, ठीक है। so you can easily prove that this integral lies in between 1 and e using only this result, okay, thank you।